नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू एसएससी ट्रिक। इस वीडियो में हम लोग एनालिसिस करेंगे एसएससी सीपीओ टीयर 2 का एनालिसिस। पूरे जो क्वेश्चन पेपर आए हैं, जो ऑनलाइन एग्जाम हुआ है 15 दिसंबर को, उसका एनालिसिस करेंगे। ठीक है। एनालिसिस करने के पहले जो बच्चे इस एग्जाम की पहली बार तैयारी करना चाहते हैं या एसएससी के कोई भी एग्जाम का, तो वो सीपीओ भी देते ही हैं जनरली। ठीक है। तो उसके बारे में मैं बता देता हूँ, सीपीओ से आपका सिलेक्शन कहाँ होगा, कौन से डिपार्टमेंट में होगा। तो शुरू में सिलेक्शन एसआई और एएसआई, अगर थोड़े से कम रैंक आए तो ये, और नहीं तो ऊपर वाले रैंक आए तो एसआई आप बनोगे। तो बनोगे कहाँ पर, कौन से डिपार्टमेंट में? या तो दिल्ली पुलिस में बनोगे, सीआरपीएफ में बनोगे, सीआईएसएफ में आप बन सकते हो, एसएसबी में बन सकते हो और बीएसएफ में। और यहाँ पर आपको पता ही है कि कितना रिस्पेक्टेबल जॉब है, प्रमोशन बहुत ही अच्छा है। तो देखते हैं इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या है। टियर 2 में एग्जाम देने के लिए आपका क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। सीपीयू का जो फिजिकल और सीपीयू का टियर 1 दोनों आपका क्लियर होना चाहिए, तभी आप टियर 2 के लिए बैठ सकते हो। और टियर 2 में आता क्या है, मेंस में आता क्या है, सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश आता है। तो आप समझ ही रहे होगे एसएससी ट्रिक चैनल आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। आपको धीरे धीरे पता चलेगा, आप वीडियो जरूर जा करके देख लेना लास्ट में। तो इंग्लिश का पेपर होता है जो कि ऑनलाइन एग्जाम है, 200 क्वेश्चंस होंगे इसमें। ठीक है। आज जो पेपर हुआ 15 दिसंबर को 200 क्वेश्चन और 2 घंटे का पेपर था। ठीक है। अब हम लोग देखते हैं डिफिकल्टी लेवल कौन से सेक्शन से कितने क्वेश्चन आए, सब कुछ आपको वीडियो खत्म होते होते पता चलेगा। और साथ में ये भी पता चलेगा कि गुड अटेम्प्ट्स कितना होता है, कितने अटेम्प्ट्स आपको होने चाहिए थे। अगर आप एग्जाम देकर के आए हो तो सिलेक्शन 90% श्योर है आपका। तो पहले देख लेते हैं कॉमन एरर, जो कि ग्रामर का एक मेजर पोर्शन है। हम लोग 3-4 ग्रामर के यहाँ पर पोर्शन देखेंगे। कॉमन एरर जिसमें पूरा पार्ट्स ऑफ स्पीच आपको अच्छे से आना चाहिए, टेंस, वर्ब, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, नाउन, प्रोनाउन, जो भी होता है। इसके 20 क्वेश्चंस थे। ठीक है। और ये मॉडरेट लेवल का था, मतलब ना ज़्यादा टफ ना ज़्यादा इजी। एंटोनिम सिनोनिम 7 क्वेश्चन, और सिर्फ प्रीवियस ईयर के, एक भी क्वेश्चन बाहर के नहीं थे। सोच रहे हो कितना आसान क्वेश्चन पेपर। अगर पिछले साल के क्वेश्चन पेपर अगर आप रटे हुए हो, तो ये तो 7 क्वेश्चन आप कितना 1 मिनट से कम में आप सॉल्व कर लोगे। स्पेलिंग काफ़ी इजी था, 3 क्वेश्चन। idioms एंड फ्रेजेस अगेन अ मेजर पार्ट ऑफ द एसएससी। ठीक है। इंग्लिश में एसएससी एकदम पिछले ही क्वेश्चन पेपर में से रिपीट करती है idioms एंड फ्रेजेस। ये भी 12 क्वेश्चन, बहुत ही इजी। वो कैब आपको अच्छे से आता है तो इसमें काफ़ी टाइम बचाएगा। और टाइम कहाँ पर लगेगा आपका, कॉम्प्रिहेंशन में, पीक्यूआरएस में, जो कि अगेन इस बार टफ आया था थोड़ा सा, क्लोज टेस्ट में, ये सब में टाइम लगता है आपका। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन ये भी बहुत ही इजी होता है, 8 क्वेश्चन। देख लो कितना इजी इजी पेपर आया था। इसी के लिए मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कि गुड अटेम्प्ट्स कितना होना चाहिए था। एक्टिव पैसिव 28 क्वेश्चन और ये भी इजी। सेंटेंस इंप्रूवमेंट 22 क्वेश्चंस, और ये इजी था या टफ, मॉडरेट लेवल का था। ओके। डायरेक्ट इनडायरेक्ट 27 क्वेश्चन, 27 क्वेश्चन, इजी। वाह। क्लोज टेस्ट 25 क्वेश्चन, इसका हम लोग डिफिकल्टी लेवल बाद में देखेंगे। ये 2 पैसेज थे। ठीक है। 2 पार्ट, टोटल 3 क्वेश्चंस थे। इसमें दो जो क्वेश्चन थे वो 10-10 मार्क्स के, और एक क्वेश्चन थे 5 मार्क्स के। ठीक है। 5 होते उसमें सॉरी। कॉम्प्रिहेंशन 25 क्वेश्चंस, 5 पैसेज थे और पांचों में 5-5 क्वेश्चन थे। और फिलर्स मतलब फिल इन द ब्लैंक्स, ये 5 क्वेश्चन इस सारे में, सीजीएल में भी जनरली 5 ही क्वेश्चन होते हैं। जनरली आप किसी चीज़ को 100% श्योरिटी के साथ मत लेना। और मॉडरेट लेवल का। अगले स्लाइड पे आ जाते हैं। अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं एंटोनिम सिनोनिम क्या आया था। ठीक है। देख लेते हैं हम लोग पिछले स्लाइड में कुछ बचा क्या। एक सेकंड मुझे नीचे कर लेने दो आप। अरे कुछ नहीं बचा हुआ। तो एंटोनिम सिनोनिम ऐसे तो ऑनलाइन क्वेश्चन पेपर आप नहीं ला सकते हो, लेकिन जो बच्चे आप लोग जैसे एग्जाम देते हैं तो उनको कुछ कुछ वर्ड्स याद रहते हैं कि क्या एग्जाम में पूछे गए हैं, तो वो डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट पे अपने रिव्यू, कमेंट या मुझे मेल के थ्रू बताए हैं। तो पहला देख लेते हैं हम लोग। डिपोजिशन था, इनंडेशन था, इक्विवेलेंट था, पेंसिव था। ठीक है। अगर आप मेरा वन वर्ड्स नहीं, द हिंदू वोकेबलरी पढ़ते हो, डेली देख रहे हो, तो ये तो वर्ड मैं बहुत बार रिपीट किया हूँ। सेवेंथ में हम लोग आ जाते हैं, सेवेंथ सेक्शन में इडियम्स एंड फ्रेजेस से देखते हैं। एग्जाम्पल कुछ आए थे उसमें से, स्मेल ए रैट, फ्लॉगिंग ए डेड हॉर्स, ये तो मैं कल ही परसों आपको वीडियो में कराया हूँ। थर्ड है लेट स्लीपिंग डॉग लाई, लेट द ग्रास
ग्रो अंडर फीट। ये मैं बहुत इजी से कहानी की तरह आपको बताऊंगा, कुछ भी रटना नहीं होगा, आप बस देखते जाओ कि सारा वो कैब आपको कोई भी ऑफलाइन कोचिंग में नहीं कराया जाता है। अगर हो सकता है किसी किसी कोचिंग में कराया जाए, आप उस कोचिंग का नाम मुझे नीचे बताना। तो चलिए अगला पे आ जाते हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। ये भी बहुत इजी था, ये सारा प्रीवियस ईयर का था क्वेश्चन, और ये मैं सारा कंप्लीट आपको करा दूंगा। प्रीवियस ईयर के जितने भी वोकैबुलरी आए हैं ये मैं धीरे धीरे करके सारा आपके एग्जाम नेक्स्ट ईयर के एग्जाम के पहले कंप्लीट करा दूंगा। एंथ्रोपोलॉजिस्ट, साइकोलॉजी, इयोलॉजी, आर्कियोलॉजी, एथेइस्ट, इतना इजी इजी वर्ड। इसमें से थोड़ा सा टफ आप नहीं है, टफ कोई भी इसमें से, इन पांचों में से कोई भी टफ नहीं है। नाइन्थ, स्पेलिंग और एपी मीन्स एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट, ये इजीएस्ट पार्ट था पूरे क्वेश्चन में, सबसे ज्यादा इजी था। और अब मैं बताता हूँ ये दोनों क्वेश्चन कितने मार्क्स के थे, फिर से दिखा रहा हूँ आपको, एक सेकेंड आ जाओ। ओके, यहाँ पर देखते हैं हम लोग एक्टिव पैसिव, देखो डायरेक्ट इनडायरेक्ट 27 क्वेश्चंस, और एक्टिव पैसिव कहाँ पर है हमारा, ओके ओके ओके, इधर दिख नहीं रहा है एक्टिव पैसिव, ये रहा 28 क्वेश्चन, 28 और 27। अब देख लो कितना ज्यादा, और इजीएस्ट पार्ट ऑफ द क्वेश्चन पेपर था। ओके, अब आगे मूव करते हैं। क्लोज टेस्ट, क्लोज टेस्ट में आपको पता ही है कि फिलर्स जैसा ही होता है, लेकिन ये पैराग्राफ में होता है, तो इसे ज़्यादा टफ नहीं मानना है। तो ये ग्रामर भी थे उसमें कुछ, और कुछ वोकैबुलरी थे। जो ग्रामर वाले सेक्शन थे वो काफ़ी इजी थे, पर वोकैबुलरी वाले डिफिकल्ट थे। डिफिकल्ट मतलब बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं, अगर प्रीवियस ईयर के बहुत सारे क्वेश्चन से आप याद किए हुए हो तो आराम से सॉल्व हो जाएंगे। तो फोकस कहाँ पर करना है आपको, ग्रामर और प्रीवियस ईयर के वोकैबुलरी पे फोकस करना है इंग्लिश की तैयारी में। पैराजम्बल्स, पैराजम्बल्स डिफिकल्ट था। जो PQRS वाला होता है उसमें बहुत कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा दिमाग लगाना होता है। तो आपको करना क्या है, 20 22 25 जो भी क्वेश्चन होते हैं उसमें तो आपको तेजी तेजी से जितना भी होता है कर लेना है। जैसे मान लो आपसे 14 15 अटेम्प्ट हो गया, और 5 6 को आप छोड़ दो और उसको लास्ट में कर लो, ठीक है। ये नहीं कि उसी समय, क्योंकि बार बार कहानी बनाते रहोगे मन में इसको करेक्ट करने के लिए, तो बहुत ज़्यादा टाइम पास हो जाएगा और उससे आप घबरा जाओगे, और अगला क्वेश्चन भी लगेगा कि ये टाइम कम बचा, अब कैसे होगा। तो यहाँ पर ये करना है कि जितना भी होता है जल्दी जल्दी देख लो, छोटे छोटे सेंटेंसेस वाले उसको जल्दी से करके खत्म करो और आगे मूव करो, बचता है तो बचने दो। सेंटेंस इंप्रूवमेंट इजी था, अगेन इजी था, ये भी 100% ग्रामर का पार्ट है, आपको मैं करा ही रहा हूँ। कॉमन एरर्स तो करा ही रहा हूँ डेली 5 5। अभी कुछ दिन वीडियो अभी बंद है क्योंकि मैं एक्टिव पैसिव अभी चाह रहा हूँ जल्दी से कंप्लीट हो जाए आप लोग का। कॉम्प्रीहेंशन मॉडरेट लेवल का था, ना ज़्यादा इजी ना ज़्यादा टफ। मैं कुछ ट्रिक्स बताऊंगा जिसमें कुछ क्वेश्चन तो आप बिना कॉम्प्रीहेंशन पढ़े भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, कॉमन सेंस अप्लाई करके। कॉम्प्रीहेंशन पढ़ना भी नहीं है, ऐसे ऐसे मैं ट्रिक्स बताऊंगा कि अगर 25 क्वेश्चन आ रहे हैं तो उसमें अगर आप 5 तो इजीली बिना कॉम्प्रीहेंशन पढ़े हुए आप करेक्ट कर लोगे। तो अच्छा, अब लास्ट में देख लेते हैं कि अच्छा अटेम्प्ट्स क्या होगा। बहुत सारे बच्चे आप लोग में से एग्जाम दे करके आए हो, तो उनको कितने मार्क्स से अटेम्प्ट करने चाहिए थे, या वो जो भी अटेम्प्ट करके आए यहाँ से आप कंपेयर कर सकते हो। लेकिन ये पहले ही मैं बता देता हूँ, ये फुल एंड फाइनल नहीं है। फुल एंड फाइनल तो SSC ही ऑफिशियल वेबसाइट पे जब रिजल्ट निकालेगी तब होगा। तो किसी भी आप कट ऑफ पे 100% भरोसा मत करो, कोई भी बताता है, इवन मैं भी बताता हूँ, लेकिन मैं भी बताऊंगा क्योंकि एक्सपेक्टेड में हम लोग बता सकते हैं आपको। आप एकदम आराम से बैठो, सबका कट ऑफ देखो और उसके ऊपर एनालिसिस करो आप। तो गुड अटेम्प्ट से बोला जा रहा है इस बार कि 182 185 क्वेश्चंस जो अटेम्प्ट करके आ रहे हैं, और उसमें 90% एक्यूरेसी है जिनका, मतलब 10 क्वेश्चन किए हो, मान लो एक गलत हो गया, ठीक है, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और स्कोर होना चाहिए 155 के ऊपर। अगर आप मैच कर लो डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट से कि आप जो क्वेश्चन किए हो या फिर आंसर किए आने पर, तो 155 160 के अराउंड आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन 100% श्योर है। और लास्ट में मैं बहुत ही जल्दी आपके लिए एक अच्छा सा, मतलब सारे जगह से देख करके अच्छे से मैं आपके लिए कट ऑफ का एनालिसिस ला रहा हूँ, और उसके लिए आप इंतजार कीजिए, क्योंकि कट ऑफ का एनालिसिस इतना जल्दी आपको नहीं बताया जा सकता। अगर मैं बता दूं कि ठीक है इस बार का कट ऑफ जाएगा 140,
कैसे जाएगा भाई 140? क्या रीजन है उसके पीछे? कुछ तो लॉजिक होना चाहिए ना। बोलने को तो कुछ भी बोला जा सकता है, लेकिन आपको एक सही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किया जाएगा एसएससी ट्रिक चैनल पे। तो चलिए आपको ये इस वेबसाइट पे भी जा सकते हो, ये अंडर डेवलपमेंट है। तो आई होप कि 1 जनवरी से 2018 से आपके लिए एक अच्छा सा गिफ्ट होगा कि ये वेबसाइट पे बहुत सारे इंफॉर्मेशन आपको मिलते रहेंगे। और यूट्यूब चैनल अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि यहाँ पर अभी कुछ ही कम ही लोग देख रहे हैं इस चैनल को। और अगर अच्छे आपको ये वीडियोस लगते हैं तो आप लोगों के साथ शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ जो कि एसएससी की तैयारी करते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स, हैव अ गुड डे, और आई विल मीट यू सून इन द नेक्स्ट वीडियो ऑफ एसएससी ट्रिक।